ये टाटा सफारी है। टाटा सफारी में इसका आगे का व्हील बेयरिंग चला मतलब ख़राब हो गया था, जिसकी वजह से हमिंग नॉइस आता था हाई स्पीड में 80-90 की स्पीड में हाईवे पे। तो ये इसका बेयरिंग पूरा हब के साथ आता है ये ऐसा, ठीक है। इसको रिप्लेस कर रहा हूँ मैं, और इसके लिए पूरा एक्सल खोलना पड़ता है, एक्सल और यहाँ से निकल लोअर आर्म का निकालना पड़ता है, तभी जाके निकलता है, क्योंकि पीछे से एलएनकी का बोल्ट रहता है। इसका प्राइस पार्ट नंबर में बताता हूँ आपको। ये इसका नया पार्ट है, ठीक है। और ये इसका बॉक्स है, 5,427 रुपये का है। और ये इसका पार्ट नंबर है। सफारी और हैरियर में सेम आता है, ठीक है। तो इसको डालूंगा तो हमारी प्रॉब्लम जो है सही हो जाएगी।